आज हम असिस्ट कंट्रोल मोड और वॉल्यूम कंट्रोल ब्रेथ टाइप को देखेंगे। यहाँ पर ये कॉम्बिनेशन मोड के हिसाब से दिया हुआ है, असिस्ट कंट्रोल और वॉल्यूम कंट्रोल। ये FiO2 है। FiO2 के वैल्यूज हम लोग यहाँ जस्ट टच स्क्रीन से टच करना है, रोटेटरी नॉट को मूव करना है। FiO2 मतलब फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, मतलब जो वॉल्यूम ऑफ एयर जो हम दे रहे हैं, जो मात्रा में हम दे रहे हैं, एक सांस में जो जितना हवा दे रहे हैं बॉडी में, तो उसमें ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है, कितनी प्रतिशत जो मात्रा ऑक्सीजन की है, उसको हम लोग FiO2 की वैल्यू से हम निर्धारित करते हैं। इसके बाद हम लोग आते हैं VT मतलब टाइडल वॉल्यूम सेट करने के लिए। टाइडल वॉल्यूम का मतलब होता है कि जो अमाउंट ऑफ एयर है, जो वॉल्यूम ऑफ एयर एक ब्रीथ में इंस्पिरेशन के वक्त या एक्सपिरेशन के वक्त जो है बॉडी से निकलेगा या जाएगा, आप दोनों में से कोई भी एक। और इसमें प्रिसाइज होंगे तो टाइडल वॉल्यूम इंस्पिरेशन और टाइडल वॉल्यूम एक्सपिरेशन ऐसे करके भी डिनोट होता है। टाइडल वॉल्यूम हमेशा वेट के अनुसार ही कैलकुलेट किया जाता है। अब हम सेट करेंगे पीप मतलब पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। ये ऐसा समझिए जो ट्रकिया है, या फिर आप समझिए जो पाइप जिसमें हवा जाता है हमारे बॉडी के अंदर, वो पाइप को कभी भी बंद नहीं होने देता है। इसमें हमेशा एटमॉस्फेरिक प्रेशर के ऊपर एक दबाव बनाया रहता है ताकि ये जो पाथ है ये हमेशा खुला रहे। इसके बाद हमारे ब्रेथ टाइमिंग का जो है रेट है ये एडजस्ट करने मिलता है, मतलब 1 मिनट में कितनी सांसें हमको देना है वो सेट हो जाता है। और IS/E रेशियो मतलब इंस्पिरेटरी और एक्सपिरेटरी टाइम में कितना डिफरेंस होना चाहिए। फिर आता है इंस्पिरेटरी पॉज मतलब प्लेटो में कितना पॉज देना है आपको। पेशेंट सिंक्रोनाइजेशन के लिए ट्रिगर सेटिंग्स हैं और सेफ्टी सेटिंग्स है प्रेशर के। इसके बाद असिस्ट लीक कॉम्पोजिशन और ट्रिगर कॉम्पोजिशन भी आपको मिल जाता है। अब थोड़ा हम लोग सेटिंग्स करेंगे। इंस्पिरेटरी पॉज 15%, टारगेट वॉल्यूम को हम सेट कर लेंगे और फिर उसके बाद पीप, ये देख सकते हैं। इसके बाद हम लोग वेंटिलेशन शुरू करेंगे। ये हो गए पैरामीटर्स। अब हम ग्राफ्स देखेंगे कि अलग अलग ग्राफ्स में कैसा इंडिकेशन आता है। तो आप देख सकते हैं प्रेशर का फ्लो का जो ग्राफ है ये आप देख सकते हैं। जो हमने देखो, आप जो बेस लाइन जो 0 है उसके ऊपर जो दिख रहा है आपको वो पीप की वैल्यू है। और उसके बाद धीरे धीरे ग्रेजुअल प्रेशर मैक्सिमम प्रेशर आता है, फिर नीचे आता है, फिर ये ऊपर की तरफ जाता है। ये ब्रीथ का पैटर्न है, मतलब सांस कैसे जा रहा है अंदर फिर कैसे छोड़ रहा है। जैसे 1:2 है अभी रेशियो, मतलब देखो एक जो पोर्शन है वो ब्रीथ दे रहा है, ब्रीथ देने के लिए कितना टाइम और ब्रीथ छोड़ने के लिए कितना टाइम। तो आप ग्राफ से देख सकते हैं कि जो एक्सपिरेशन का टाइम है वो ऑलमोस्ट डबल है इंस्पिरेशन के टाइम से। अभी देखिए जस्ट मैंने पीप की वैल्यू बढ़ाई तो जो बेस लाइन है वो ऊपर चला गया। मैक्सिमम प्रेशर देखिए मैक्सिमम उतना ही है, बट जैसे ही मैंने पीप की वैल्यू जैसे मैं और चेंज करता हूँ, जैसे सपोज 10 करता हूँ पीप की वैल्यू, अब देखिए ये जो स्केल है ये 10 के ऊपर 10 के पास चला जाएगा। ये देखिए ये जो लाइन है ये 10 की तरफ चला गया। मतलब हमको कितना एल्वियोलाई खोल कर रखना है ये तो मैं जस्ट सेट करने के लिए आपको 10 बताया। तो इससे हम लोग ये चेंज कर सकते हैं, मतलब बेसलाइन प्रेशर कितना होगा कट ऑफ प्रेशर की, उसके नीचे प्रेशर जाना नहीं चाहिए। तो हमेशा एक पॉजिटिव प्रेशर रहेगा और उसकी वैल्यू हम सेट कर सकते हैं। अब हम रेट में सेट करेंगे तो 1 मिनट में कितने वेव्स जा रहे हैं तो उसका इसमें डिपिक्शन आएगा। तो उसको दिखाने के लिए थोड़ा सा स्केल चेंज हो जाता है और आप देख सकते हैं कि जो नंबर ऑफ ब्रीथ्स है वो उनका साइकिल वो बढ़ चुका है। ये देख सकते हैं वेव फॉर्म्स। जैसे हम लोग रेट में चेंजेस करते हैं तो 1 मिनट में जो ग्राफ्स में जो डिपिक्शन है, जो डिपिक्ट करता है ग्राफ, वो सारे चीज़ें चेंज होते रहते हैं। अब देखिए इंस्पिरेटरी पॉज को हम लोग थोड़ा चेंज करते हैं, फिर देखेंगे ग्राफ में कैसा चेंजेस आता है। अब ऊपर की तरफ देखिए ग्राफ जो ऐसा कर्व की तरफ ऊपर में जो एकदम से ड्रॉप हो रहा है वहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। तो जो पॉज है वो इससे चेंज हो जाता है। देख सकते हैं आप ग्राफ में कैसा वेरिएशन आ रहा है। अभी और बढ़ाते हैं। अब देखिए जो मैक्सिमम प्रेशर रीच होने के बाद एक छोटा सा प्लेटू जैसा आपको दिख रहा है, तो ये थोड़ा सा जो है
ये बढ़ गया, ये इंस्पिरेटरी पॉज हो गया, इंस्पिरेटरी पॉज। आप फ्लो और वॉल्यूम का भी ग्राफ देख सकते हैं, कैसे वॉल्यूम जा रहा है और एंड हो रहा है। अब इसको थोड़ा कम करते हैं हम लोग। अब देखिए, अब नेक्स्ट ब्रेथ साइकिल से ये देखिए कैसा चेंज हो जाता है। मतलब देखिए, जब मैक्सिमम प्रेशर पे जहां पहुंचता है वहां से फटाक से गिर जाता है। इसकी इंस्पिरेटिव पॉज के कारण क्या होता है, ऊपर जाके थोड़ा टाइम रहता है फिर गिरता है। अभी देखिए फटाक से गिर जाता है वो, जो येलो जो ग्राफ जा रहा है आप देखिए, ऊपर गया गया और फटाक से नीचे आ जा रहा है। तो ये हो गया इंस्पिरेटरी पॉज। मतलब ऊपर में आपको कितना पॉज देना है, मतलब इंस्पिरेटरी जब पूरा सांस भर गया है लंग्स में, उसके बाद कितना रुकना है, फिर उसके बाद जो है एक्सपिरेशन स्टार्ट करना है। तो ये हो गया इंस्पिरेटरी पॉज। अब आएंगे स्पायरोमेट्री में भी आप देख सकते हैं ये सेम चीज का किस तरह से ये दिख रहा है हमें। यहां पर हम लोग वैल्यूज, ग्राफ्स और स्पायरोमेट्री एक साथ जो है कोरिलेट कर सकते हैं कि स्पायरोमेट्री में उसका कैसा है, उसका ग्राफ कैसा है, और उस जो वैल्यूज आ रहे हैं वेंटिलेटर में वो कैसे हैं। तो ये जो सेटिंग में ये जो आप जो डिस्प्ले पैटर्न है, इसमें दोनों चीजें साथ साथ दिख जाती हैं। राइट साइड में प्रेशर का भी जो है ग्राफ आते रहता है, एक बार जैसा जो ऊपर जा रहा है हम देख रहे हैं। तो ये थी कुछ जानकारियां वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन के बारे में। जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो में।